दोस्तों आज हम उबालने जा रहे हैं इस अंडे को बगैर छिलके के, यानी कि हम अंडे को तोड़ के डालेंगे पानी में। जब तक पानी गर्म हो रहा है आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो अंडा हमने पानी में डाल दिया और ये देख सकते हैं आप गर्म होना शुरू हो गया। ये क्या, पानी का रंग तो सफ़ेद हो गया है और पानी में कोई झाग आना शुरू हो गया। तो अंडा यहाँ पर हमारा उबल चुका है और देखते हैं कि अंडा पानी में बगैर छिलके के उबाले तो कैसा नज़र आता है और कैसा लगता है। तो यहाँ पे अंडा हमारा उबल चुका है और हम इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में हमने अंडा निकाल लिया। अब इसकी टेस्टिंग की बारी है। ये वो झाग थी जिसका मैंने टेस्ट करने के लिए सैंपल ले लिया था और ये रहा हमारा अंडा। देख सकते हैं कितना अच्छा बॉयल हुआ है।